गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं डॉक्टर चित्रांगद। आज हम एक फिर कायरोथेरेपी का सेशन लेंगे। हेलो, क्या हाल है आपको? बढ़िया। क्या नाम है आपका? गुड़िया। गुड़िया। गुड़िया, क्या दिक्कत है आपको? जी मेरे कंधे में मेरे बहुत ज्यादा दर्द है, मोचा रखी है। कब से है? ये मेरे परसों से। वर्षों से है। आइए हम लोग इनका कायरोथेरेपी सेशन करते हैं। आप ऐसे प्रोन पोजीशन उल्टा करके लेट जाइए, ठीक है? इसको हटा देते हैं। क्या करती हैं आप? क्या करती हैं? पढ़ाई करती हैं? क्या करती हैं? हाँ, पढ़ाई। हाँ तो ही पूछ रहे हैं तो इस सीधा सीधा मुड़ी करना है। इसको निकाल लें, यहाँ रख रहे हैं, ठीक। दर्द यहाँ और इधर आता रहो ना। एकदम लूज रखिएगा, ठीक ना? लूज रखेंगे। बैठने का काम ज्यादा करती हैं। जी। सांस लेना, सांस छोड़ना, थोड़ा सा हमें पता चले। एक बार सांस लीजिए, आप छोड़िए, पता नहीं चला। जोर से लीजिए, सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, ठीक। ठीक ठीक। हाँ हाँ, ऐसे लूज लूज सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, बस बस हो गया। सांस लीजिए, छोड़िए, फिर लीजिए, छोड़ दीजिए, एक बार और सांस लीजिए, छोड़िए। ओके, ठीक। बढ़िया, कोई दिक्कत? जी नहीं। सीधा हो जाएगी। लेटिए लेटिए, सीधा होकर से। हाँ, इधर हो जाइए, करोट होकर, करोट हो जाइए हमारे तरफ, ऐसे करोट हो जाइए, करोट। करवट ऐसे? हाँ, हमारे तरफ, हमारे तरफ। ये लेग को फोल्ड करना है और थोड़ा सा आ जाइए। ऐसे करिए, ऐसे ऐसे करके, ऐसे, ठीक है? लूज रखिएगा बिल्कुल। सांस लीजिए, छोड़ दीजिए। ओके, दिक्कत नहीं होगा, आप डरिए मत। इधर हो जाइए, और थोड़ा सा इधर आ जाइए। पैर को फोल्ड करेंगे, ऊपर वाला ऐसे करिए, ऐसे करिए, लूज लूज रखिए, लूज ढीला। इधर देखिए, सांस लीजिए, छोड़िए। ओके, थोड़ा सा लूज रखिए, छोड़ दीजिए। सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए,
छोड़ दिया। और बस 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 हो गया, एक और सेशन। सांस लीजिए, बस सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, ओ बस बस हो गया। कोई दिक्कत? जी और इधर आइए, बस ये देखिए, क्या दिख रहा? मिला लीजिए, जैसे मर्जी वैसे मिला, छोट बड़ा। सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, ऊपर ऊपर जाइए, कोई दिक्कत नहीं। आप सांस लीजिए, छोड़िए, ढील लूज करेंगी तो दिक्कत नहीं होगा आपको, ठीक? जितना ही लूज करेंगी उतना ही अच्छा से होगा। लूज, थोड़ा सा उल्टा हो जाइए पेट के बल। ठीक, तो पैर ठीक है। थोड़ा सा बैठिए, इधर आ जाइए, पैर पैर नीचे कर लीजिए, यहाँ यहाँ पे थोड़ा सा सर, पैर उधर करिए, हाथ यहाँ गले पर रखेंगे ऐसे लूज करके, छोड़ दीजिए, लूज लूज करना, छोड़िए छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़ दीजिए। इसको भी डर रही ना, लूज करिए, ऐसे हाथ करिए, ऐसे करके ऐसे कर लीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए, ठीक? पैर को डाउन करिए, हाथ ऐसे करिए, लूज करिए, एकदम लूज करिए, सांस लीजिए, छोड़िए, डरिए मत, लूज लूज, ऐसे हाथ करना, इसको इसको भी वैसे करिए, सॉरी। कैल्शियम की कमी है, दूध नहीं पीती हैं और हरा चीज भी नहीं खाती हैं, इतना पुअर है जो अभी तो बहुत लूज है आपकी शरीर, ठीक ना? टहल के देखिए, कैसा फील कर रही हैं? पहले से बढ़िया बढ़िया है। तो पेशेंट के लिए क्या कहेंगे आप? जी कि आप भी जरूर करवाइए, और जो भी आज भैया ने मेरी जो गर्दन की
जो भी मेरे गर्दन में मोच आए थे वो पहले से बेटर मुझे लग रहा है। तो मैं यही कहूँगी कि प्लीज़ आप सभी ये चीज़ ज़रूर यूज़ करें। थैंक यू।